Good morning, everyone. Welcome to Manu Law Classes. In the live session of daily news analysis, today is 9th of January 2024. Mera naam hai Naresh Sharma. Aayye start karte hain. There are various important news and updates which can be relevant for your examinations which have been in the limelight in recent days. The first one is GI tag, you know, geographical indication. It means these are certain kind of indications or tags which are associated with a particular geography of a place. So they have some unique kind of characteristics or qualities. So let's understand about what is geographical indication tags. It looks like such like that. What is it? GI tag is the abbreviation of geographical indications tags in India. It came into force with effect from 15th of September 2003. You can expect such kind of question that when the first time GI tag was started, it was 2003. The first product which got the GI tag, it was Darjeeling tea. Can you tell me where is Darjeeling? Tell me it in comments. Where is Darjeeling? And it is globally known for its best quality of tea, and it is also known as for one important kind of tourism place. Hai aur isme ek type ka wahan pe railway ke liye bhi isko jana jata hai, jo mountain type ki jo railways hain unke liye bhi isko jana jata hai. To mujhe bataiye aap Darjeeling kahan pe hai. It is a sign, GI tag ki agar main baat karu, GI tag is a sign used on products that have a specific geographical origin. It means these products are associated only to that particular geographical space and possesses special qualities, a reputation that are due to that origin. Aur unki qualities, unki characteristics always associate hoti hain us particular place ke saath mein. Unka jo taste ho sakta hai, koi aisi quality ho sakti hai, uski koi reputation ho sakti hai jo ki wahan ke liye hi popular hoti hai. This is typically used for agricultural products because कहीं जैसे हमने देखा Darjeeling की tea, तो जब उस geographical conditions में वहाँ के climate में वहाँ का उस type का rainfall हो गया, वहाँ का temperature हो गया, तो उसके according जब वहाँ पर जो tea produce होती है, it have a certain kind of special quality. कोई food stuffs हो सकते हैं, wine हो सकती है, spirit drinks हो सकती हैं, handicrafts हो सकता है, industrial products हो सकते हैं. The Geographical Indications of Goods Registration and Protection Act 1999 seeks to provide for the registration and better protection of geographical indications relating to goods in India. Iske according ye sab jo hai deal kiye jate hain. This GI tag is valid only for 10 years ke liye jo hai valid hota hai ek bar mein, aur uske baad mein you can renew it. Now अभी रिसेंटली GI टैग न्यूज में रहा और कुछ न्यू प्रोडक्ट्स को GI टैग जो है मिला, तो वो क्या क्या है, लेट्स सी इट. फर्स्ट वन, कैपाडंगा शॉल. ये कैपाडंगा शॉल है उड़ीसा की. रिसेंटली इसको अभी GI टैग मिला है और ये वोवन की जाती है, इसमें एम्ब्रॉयडरी होती है, ठीक है, कढ़ाई बुनाई होती है, वहां की विमेन बनाती है. कौन सी, डोंगरिया कोंड ड्राइव. कौन सी ट्राइब है ये, डोंगरिया गोंद ट्राइब. इस ट्राइब भी कैसी है, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइब, कहाँ की, उड़ीसा की. तो ये क्वेश्चन अगर आए कि कैपाडंगा शॉल ये कहाँ से जो है रिलेट करती है, तो रिलेट करती है ये उड़ीसा से. ओके, नेक्स्ट है आपकी, देखो मैंने आपको PBTG को एक बार एक्सप्लेन किया था, है ना, DNA भी एक्सप्लेन किया था और इसको हमने क्लास में भी बताया था. तो आप मेरे को कोई बताइए कमेंट में कि व्हाट इज पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, क्या है, और इंडिया में टोटल कितनी ऐसी ट्राइबल हैं, ट्राइब्स हैं जो इस ग्रुप में आती हैं. लांजिया सोप्रा पेंटिंग, ये पेंटिंग है, इसको भी GI टैग मिला है. इसका एक नाम और है एदीताल, ठीक है. इट इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट ट्राइबल आर्ट फॉर्म्स इन ओडिशा. तो उड़ीसा में ये एक आर्ट फॉर्म है, ठीक है. तो हो सकता है वो पूछ ले कि लांजी सोप्रा पेंटिंग कौन से स्टेट से बिलोंग करती है, तो ये उड़ीसा से बिलोंग करती है. नेक्स्ट वन,
कोरापुट काला जीरा राइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो इसकी स्पेशल चीज ये है, बाकी हम इसको क्लास में डिस्कस करेंगे कि देखने में ये कैसा लगेगा आपको। ब्लैक क्यूमिन, जिसको हम जीरा बोलते हैं ना, जीरा जो सब्जी में कई जगह पर जो है सब्जी बनाने से पहले उसको यूज करते हैं, तो इट लुक लाइक्स दैट। नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज विच गॉट द जीआई टैग इन उड़ीसा, इट इज खजूरी गुड़। खजूरी गुड़, गुड़ ये वही है, ये वाला गुड़, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं ना सब्जी अपना खाना खाते समय नॉर्थ इंडिया में बहुत यूज होता है, जिसको इंग्लिश में जैगरी बोलते हैं। इट इज ए नेचुरल स्वीटनर होता है, आप सब जानते होंगे, तो इसको भी क्या मिला है, जीआई टैग मिला है। एक नई न्यूज जो है अभी मीडिया में बहुत चल रही है, इंटरनेशनल लेवल पर चल रही है, और वो है इंडिया और मालदीव्स की कंट्रोवर्सी। और ये कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई, मोदी साहब ने विजिट किया किसको, लक्षद्वीप को, ठीक है। तो लक्षद्वीप का ये इतना बढ़िया जो नज़ारा है, सीनिक ब्यूटी इसकी जो है, उसको लेकर के जब पिक्स जो है मार्केट में आए, सोशल मीडिया पर आए, तो वहां से एक कंट्रोवर्सी बनी। कंट्रोवर्सी क्या थी कि जब इस तरह के पिक्स आए और इंडिया के जो पीएम है उन्होंने ऐसी कुछ अपील की इनडायरेक्टली कि हमें लक्षद्वीप जो हमारा अपना एक आइलैंड है, बहुत सारे आइलैंड्स का ये ग्रुप है, उसमें हमें टूरिज्म को प्रमोट करना होगा, ठीक है। तो इसके अब बिकॉज हमने क्या कहा, पीएम मोदी साहब ने क्या कहा कि हम लक्षद्वीप के टूरिज्म को क्या करना चाहिए, हमें प्रमोट करना चाहिए, इंडिया के पीपल है यहाँ पर आए। अब जो मालदीव की जो इकोनमी है, मालदीव की जितनी भी इकोनॉमी है वो सारी की सारी चलती है किससे, वो चलती है टूरिज्म से, ठीक है। तो मालदीव को इस बात से हो गई चिड़, क्यों, क्योंकि अगर लक्षद्वीप में लोग जाना स्टार्ट करेंगे और वहां पर जितना भी टूरिस्ट प्लेसेस जो है उस पर जितने भी लोग जाते हैं, एक्चुअली वो कौन जाते हैं, मोस्टली इंडियंस जाते हैं, ठीक है, तो उनकी सारी की सारी इकोनॉमी इंडिया से चलती है। अब इन्होंने इस सब चीज को ऐसे नेगेटिवली लिया और इंडियंस के अगेंस्ट में, इंडियन पीएम के अगेंस्ट में कुछ डेरोगेटरी ट्वीट्स वगैरह करना स्टार्ट कर दिया, तो इससे दोनों नेशंस के बीच में कुछ इश्यूज, कुछ कंट्रोवर्सी जैसी आना स्टार्ट हो गई। उसके पीछे की एक बैकग्राउंड और है कि जनरली जो मालदीव है वो इंडिया का एक मींस इंडिया उसका एक जो है ऑल टाइम फ्रेंड है, वी ऑलवेज प्रोवाइड ऑल काइंड ऑफ फैसिलिटीज, प्रोटेक्शन, सिक्योरिटी, इक्विपमेंट्स, फाइनेंशियल डेवलपमेंट, व्हीकल्स एटसेट्रा, वो हम सब कुछ उनको प्रोवाइड कराते हैं और उसकी वजह से वो वहाँ पर ठीक से सर्वाइव करवा पा रहा है। अभी रिसेंटली क्या हो रहा है कि जो मालदीव है उसकी दोस्ती बढ़ रही है किसके साथ में, टर्की से और चाइना से, ठीक है। अब चाइना और टर्की इंडिया के अगेंस्ट में होते हैं हमेशा, ये दोनों के किसके फ्रेंड हैं, पाकिस्तान के फ्रेंड हैं, ठीक है। तो मालदीव जो है नॉर्मली क्या होता था कि मालदीव में जब भी नया प्रेसिडेंट इलेक्ट होता था तो वो हमेशा इंडिया की विजिट पर आता था, ठीक है, इंडिया को सलाम करने आते थे यहाँ पर। इस बार इन्होंने क्या किया कि इलेक्शन होने के बाद में वो जो मालदीव का जो प्रेसिडेंट है कहाँ गया, सबसे पहले टर्की, और उसके बाद फिर वो विजिट पर गया है कहाँ पर, चाइना। तो सीधा सीधा उनका इंडिकेशन है कि हम एंटी इंडिया हैं, ठीक है, इंडिया की गोद से जाकर के कहाँ बैठना चाह रहा है वो, टर्की में। तो एक्चुअल में यहाँ से ये कंट्रोवर्सी निकली। तो आपके लिए इम्पोर्टेंट क्या हो जाता है, आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि आप थोड़ा सा जान लें कि ये जो मालदीव्स है ये कहाँ पर है, इसकी लोकेशन थोड़ा सा आप देख लें, बाकी क्लास में हम इसको डिस्कस करेंगे, इसकी कैपिटल क्या है, प्लस यू हैव टू नो सम पॉइंट्स, सम बेसिक पॉइंट्स अबाउट लक्षद्वीप ऑल्सो, ठीक है। तो आपको लक्षद्वीप के बारे में कुछ पॉइंट्स जानने होंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज इज कर्नाटका हाईकोर्ट बैंस माइनिंग नियर केआरएस रिजर्वायर। रिसेंटली कर्नाटका हाईकोर्ट ने बैन लगा दिया कि भाई जो केआरएस रिजर्वायर है उसके आसपास में आप कोई माइनिंग या क्वेरिंग जो एक्टिविटीज हैं उनको आप नहीं करोगे, किस रेंज में, अराउंड 20 किलोमीटर की रेडियस में। जैसे अगर ये मान लीजिए आपका जो है डैम है केआरएस डैम, तो इसके 20 किलोमीटर इधर और 20 इधर और 20 इधर, तो मींस ये जो 20 किलोमीटर की क्या बन गई, रेडियस बन गई। तो इतने रीजन में आप कोई भी व्यक्ति क्या नहीं कर सकता, वहां पर माइनिंग से रिलेटेड कोई एक्टिविटी नहीं कर सकता। नाउ बिकॉज केआरएस डैम इज इन न्यूज, और ये ऐसा नहीं है कि अभी इस बार ही न्यूज में आया है, ये 2020 से ही न्यूज में है, बार बार इस पर केसेस चल रहे हैं,
इसमें इश्यूज निकल करके आ रहे हैं, फिर से 2022 में भी पॉपुलर रहा पॉल्यूशन वगैरह उस सब के लिए, फिर 2023 में अभी और फिर 2024 में भी न्यूज में है। तो वी हैव टू नो सम बेसिक पॉइंट्स अबाउट केआरएस डैम। ये कैसा डैम है? ये ग्रेविटी डैम है, मींस इसमें पहले बहुत सारा वाटर भर लेते हैं और फिर वाटर को नीचे गिराया जाता है, उससे फिर क्या होती है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, जो टर्बाइंस हैं वो जो है रोटेट करते हैं। ये इसकी लोकेशन की अगर हम बात करें तो इट इज बिल्ट ऑन द कॉन्फ्लुएंस ऑफ रिवर कावेरी। कावेरी जो नदी है उस पर बना हुआ है, और कहाँ बना है ये, जहाँ कावेरी के साथ में उसकी ट्रिब्यूटरीज मिलती हैं, जैसे कि हेमवती और लक्ष्मणा, लक्ष्मण तीर्थ, ये दो नदियां जहां पर मिलती है कावेरी में, वहां पर ये बना हुआ है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? इट इज इन मांड्या डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका। सो यू कैन एक्सपेक्ट अ क्वेश्चन दैट के आर एस रिजर्वायर इज लोकेटेड इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट, इट इज लोकेटेड इन कर्नाटका स्टेट। द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज वाटर फ्रॉम द डैम इज यूज्ड फॉर इरिगेशन इन मैसूर, मांड्या, बहुत सारी जगह पर ड्रिंकिंग के लिए भी यूज होता है, और बेंगलुरु का भी बहुत सारा पानी यहाँ से सिटी के लिए, बेंगलुरु सिटी के लिए ड्रिंकिंग वाटर यहीं से सप्लाई होता है। तो ये बना हुआ है किस पर? कावेरी रिवर पर। सो लेट्स अंडरस्टैंड सम बेसिक पॉइंट्स अबाउट कावेरी रिवर। कावेरी ऐसे भी लिखते हैं और कावेरी ऐसे भी लिखते हैं, ठीक है। ये बहुत सैक्रेड रिवर है साउथ इंडिया की, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, साउथ इंडिया की गंगा कहते हैं। गंगा ऑफ साउथ इंडिया मीन्स दक्षिण गंगा, दक्षिण की गंगा इसको हम कहते हैं। इफ यू टॉक अबाउट इट्स ऑरिजिन, इट राइजेज इन द ब्रह्मगिरी हिल्स ऑफ वेस्टर्न घाट्स। यू नो वेस्टर्न घाट्स, सपोज इट इज इंडियाज मैप, ऐसे इंडिया के मैप की अगर हम ऐसे बात करें तो दिस रीजन इज नोन एज अ वेस्टर्न घाट, दिस रीजन इज नोन एज अ ईस्टर्न घाट। तो ये जो गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला, ये वाला जो रीजन है इसको कहते हैं वेस्टर्न घाट्स। तो इसका जो ऑरिजिन होता है वो ब्रह्मगिरी हिल्स में होता है, वो भी कहाँ पर, वेस्टर्न घाट्स में, ओके, और वो भी कहाँ, कर्नाटका स्टेट में। तो कर्नाटका स्टेट की ब्रह्मगिरी हिल्स में ही इसका ऑरिजिन होता है। कहाँ कहाँ से फ्लो करती है? कर्नाटक और तमिलनाडु दो स्टेट से होकर के ये फ्लो करती हुई जाती है। दिस कैन बिकम अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दैट कावेरी रिवर कौन कौन से स्टेट से फ्लो करती है। कावेरी के अगर बेसिन की हम बात करें, बेसिन, यू नो, सपोज दैट दिस इज ट्रिब्यूटरी ऑफ कावेरी, दिस वन, दिस वन, दिस वन, तो जितनी सारी ट्रिब्यूटरीज जिन स्टेट्स के थ्रू आ रही होती हैं और अल्टीमेटली उस रिवर में मिल रही होती हैं, तो इस सारे के सारे रीजन को हम बोलते हैं उस रिवर का बेसिन, मींस जो सब यहां से वाटर की सप्लाई उस रिवर को हो रही होती है। तो कावेरी रिवर का जो बेसिन है वो तमिलनाडु में भी है, कर्नाटका में भी है, केरल में भी है, और यूनियन टेरिटरी ऑफ पुडुचेरी, तो इतने सारे स्टेट्स में इसका बेसिन है। ये अल्टीमेटली ड्रेन करती है कहां पर, बे ऑफ बंगाल में, इस साइड में, मींस यहां से निकल करके जाती है और बे ऑफ बंगाल में जाकर के अपना वाटर जो है ये ड्रेन करती है। इसकी कुछ ट्रिब्यूटरी की अगर मैं बात करूं तो आप देख लीजिएगा वन डे क्वेश्चन में, वन डे एग्जाम्स में यहाँ से नहीं, लेकिन अगर आप किसी अदर एग्जाम के लिए प्रिपेयर भी कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं गवर्नमेंट सर्विसेज वगैरह उससे रिलेटेड, तो यहाँ पर ये रिवर्स जो हैं इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो इम्पोर्टेंट हो जाती हैं। कौन सी? हारांगी, हेमवती और शिमसा, और उसमें फिर दूसरी हो गई लक्ष्मण तीर्थ और सुवर्णवती। देखो इस इन सब में भी अगर मैं इम्पोर्टेंट बताऊँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो हेमवती है और एक है इधर जो है आपकी सुवर्णवती, और यहाँ पर लक्ष्मण तीर्थ, और यहाँ पर हो गई अर्कावती। ये जो रिवर्स हैं इसकी क्या है, ट्रिब्यूटरीज है। नाउ अभी रिसेंटली गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स जो है अनाउंस हुए हैं, तो इसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। द गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स आर एक्लेड्स बेस्टोड फॉर एक्सीलेंस इन द बोथ अमेरिकन एंड इंटरनेशनल फिल्म टेलीविजन। तो फिल्म और टेलीविजन में ये सब जो है दिए जाते हैं इंटरनेशनल लेवल पर। स्टार्ट हुए हैं कब से? 1944 से स्टार्ट हुए हैं, और जो आर्टिस्ट हैं, जो प्रोफेशनल्स हैं, उनके वर्क को ऑनर करने के लिए ये अवार्ड्स दिए जाते हैं। इफ वी टॉक अबाउट द ऑनर्स इन 2024 व्हिच हैज बीन ग्रांटेड फॉर लास्ट ईयर, दैट मींस 2023, तो जो 2024 में जो दिए गए हैं, मींस जनरली ये कब दिए जाते हैं, जनवरी में इनका नॉमिनेशन जो है अब जो है दिया जाता है, उनको अवार्ड दिए जाते हैं। और वो जब जनवरी 2024 में अगर दिए गए हैं तो ये कौन से ईयर के लिए दिए गए होंगे, 2023 के लिए। सो कीप इट। नाउ बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको मिला है, कौन सी फिल्म में, ड्रामा कैटेगरी में। तो ड्रामा कैटेगरी में सबसे बेस्ट फिल्म का जो अवार्ड मिला है वो मिला है ओपनहाइमर को, ठीक है। इन्होंने ही एटम बम का जो है इन्वेंशन किया था।
और भी कुछ फिल्में जिनको ड्रामा में बेस्ट का मिला है तो वो एनाटॉमी ऑफ फॉल, अ किलर्स ऑफ द फ्लोवर मून, मैस्ट्रो, पास्ट लाइफ, द जोन ऑफ इंटरेस्ट, इन मूवीज को भी बेस्ट ड्रामा फिल्म का अवार्ड मिला है। और इसमें विनर मोस्टली कौन रहा, ये फर्स्ट नंबर पर रहा ओपेनहाइमर। बेस्ट डायरेक्टर की अगर हम बात करें तो इट्स विनर कौन, इसका विनर है क्रिस्टोफर नोलन। ओके, दिस वन इज एक्टर। और किस मूवी के लिए मिला, ओपेनहाइमर के लिए, ठीक है, डायरेक्टर के लिए, ठीक है। बेस्ट डायरेक्टर किसको मिला, क्रिस्टोफर नोलन को। बेस्ट एक्ट्रेस हीरोइन का ड्रामा कैटेगरी में किसको मिला, लिली ग्लैंडस्टोन को मिला है। कौन सी मूवी के लिए, किलर्स ऑफ द फ्लावर मून इसके लिए। बेस्ट एक्टर की अगर हम बात करें ड्रामा में तो सिलियन मर्फी को मिला है, कौन सी मूवी के लिए, ओपेनहाइमर के लिए। सो डियर स्टूडेंट्स, प्लीज नोट डाउन ऑल दीज इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, इनको आप नोट डाउन कर लीजिए अपने पेन पेपर से, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं बिकॉज यहाँ से क्वेश्चन कई बार पूछे गए। नेक्स्ट वन इज द न्यूज अबाउट फ्रेंज एंटोन बैकन बार। ये एक बहुत ही ग्रेट, ठीक है, वेरी ग्रेट पर्सनैलिटी रहा है, किसमें, फुटबॉल से जुड़ा हुआ व्यक्ति, फुटबॉल। तो ही हैज बीन अ ग्रेट फुटबॉलर, और इनकी रिसेंटली डेथ हो गई, और इसीलिए ये किसमें रहे, न्यूज में रहे। ये इनका हमने अभी रिसेंट एज का फोटो यहाँ पे लगाया है, बाकी यंग तो बहुत बेहतरीन इनका जो लुक रहा है, जैसे आजकल रोनाल्डो पॉपुलर है वैसे ही ये भी रहा करते थे। क्या नाम है इनका, फ्रेंच एंटोन बैकनबार्ग। 7 जनवरी को इनकी डेथ हो गई। और ये कौन थे, जर्मन प्रोफेशनल फुटबॉलर प्लेयर थे, ठीक है, और उस टीम के मैनेजर भी रहे ये। इनका एक नाम और है डायर कैसर, ठीक है, इनका नाम डायर कैसर भी इनको इस नाम से जाना जाता है। तो इन सच काइंड ऑफ न्यूज यू कैन एक्सपेक्ट सम क्वेश्चंस व्हिच मे आस्क दैट रिसेंटली एंटोन बैकबर्नर डाइड, तो ही वाज एसोसिएटेड विद व्हिच प्रोफेशन, तो आप वहां पर क्वेश्चन में रिप्लाई कर सकते हो आंसर दैट ही वाज अ प्रोफेशनल फुटबॉल प्लेयर। वहां क्वेश्चन पूछ लिए कि वो किस कंट्री से बिलोंग करते थे, ही बिलोंग टू जर्मनी। ओके, नाउ अभी जो इंडिया की वुमेन क्रिकेट टीम है वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है, और ये एक नई बात जो है, मैंने एक नया वर्ड देखा कि वुमेन इन ब्लू। तो इंडिया की जो वुमेन क्रिकेट टीम है उसको कहा जाता है वर्ल्ड में क्या, वुमेन इन ब्लू। तो इंडियाज वुमेन नेशनल क्रिकेट टीम ऑल्सो नोन एज ए वुमेन इन ब्लू रिप्रेजेंट्स इंडिया इन वुमेन्स इंटरनेशनल क्रिकेट में, और हरमनप्रीत जो है हमारी वुमेन क्रिकेट टीम की क्या है, कैप्टन है इंडियन क्रिकेट टीम की। सो कीप इट इन माइंड। नाउ नेक्स्ट वी आर मूविंग टू रणजी ट्रॉफी, बिकॉज क्रिकेट की यहाँ पे बात हुई है, तो रणजी ट्रॉफी से कई बार क्या होता है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। रणजी ट्रॉफी की अगर हम बात करें तो रणजी ट्रॉफी कैसी है, इंडियाज की डोमेस्टिक फर्स्ट क्लास क्रिकेट है। मीन्स रणजी ट्रॉफी अगर ये इंडिया के अंदर जितने स्टेट्स हैं, जैसे ये इंडिया हो गया, तो इंडिया के अंदर मान लो जो टीम्स जो इसमें प्ले करती हैं वो कौन कौन सी स्टेट्स की टीम होती है, ठीक है, स्टेट्स की, जैसे राजस्थान हो गया, MP हो गया, हरियाणा हो गया, है इन आपस में इनका मीन्स स्टेट्स का कंपटीशन होता है, इसमें स्टेट वर्सेस स्टेट होता है, ठीक है। और उसमें से जो प्लेयर्स फाइनली निकल करके आते हैं, बेहतरीन प्लेयर्स निकल करके आते हैं, फिर उनको सिलेक्ट किया जाता है रणजी ट्रॉफी में से निकाल कर किसके लिए, इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए। तो अब कई बार आप हो सकता है सोचते हो कि इंटरनेशनल क्रिकेट टीम में कौन कौन से प्लेयर्स को सिलेक्ट किया जाता है, तो जो रणजी ट्रॉफी में जो पॉपुलर रहे, अच्छा उन्होंने जो है परफॉर्मेंस दिया, वहां से सिलेक्ट होकर के लोग कहाँ पहुंचते हैं, वो पहुंचते हैं कहाँ पर, इंटरनेशनल क्रिकेट टीम में, इंडिया की क्रिकेट टीम में। मीन्स पहले वो स्टेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, फिर स्टेट के बाद वो इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब इसका नाम ये कहाँ से आया, द कॉम्पिटिशन इज नेम्ड आफ्टर द, इसको अभी इरेज कर देते हैं, लेट्स अंडरस्टैंड कि ये जो कंपटीशन जो है रणजी ट्रॉफी का ये किस लेवल पर है। द कंपटीशन इज नेम्ड आफ्टर द फर्स्ट इंडियन क्रिकेटर टू प्ले इंटरनेशनल क्रिकेट। तो सबसे पहले अगर किसी ने इंडिया की तरफ से इंटरनेशनल क्रिकेट अगर प्ले किया था तो वो व्यक्ति थे कर्नल H.H. श्री सर रणजीत सिंह जी विभाजी। तो इनको शॉर्टकट में इनका नाम रख दिया जाता है, क्या कहते हैं, रणजीत सिंह,
ठीक है, तो इसीलिए इनके नाम पर ही क्या क्या जो है इस ट्रॉफी का नाम पड़ा, इसका नाम पड़ा रणजी ट्रॉफी। ठीक है, तो इनका इस ट्रॉफी का नाम क्या है, रणजी ट्रॉफी। कई बार यहाँ से पूछ लेते हैं कि रणजी ट्रॉफी कौन से जो है गेम से या किस स्पोर्ट से एसोसिएटेड है, तो ये क्रिकेट से एसोसिएटेड है। ठीक है, 1935 में आई थिंक सबसे पहले ये स्टार्ट हुआ था, सबसे पहली बार खेला गया। अगर हम 2022-23 की चैंपियनशिप की बात करें तो दिस टाइम सौराष्ट्र जो है वो इसका चैंपियन रहा, रनर कौन रहा, बंगाल रहा। मींस इस टीम ने क्रिकेट में इस ट्रॉफी को विन किया, और जो सेकंड जो था जिसको हराया था तो वो था बंगाल की टीम। ठीक है, मतलब वेस्ट बंगाल की टीम। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पर आज के इस पूरे सेशन की, तो हमने कई सारे पॉइंट्स को डिस्कस किया। आइए एक बार इन सबको हम रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले वी डिस्कस्ड अबाउट ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। हमने देखा कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन क्या होते हैं और ये किस लिए दिए जाते हैं। सबसे पहला कब दिया गया, 2003 में दार्जिलिंग की टी को दिया गया, और इस ये विशेष जो इनकी कुछ स्पेसिफिक क्वालिटीज होती हैं, करेक्टरिस्टिक्स होती हैं, टेस्ट होते हैं उस रीजन की वजह से, उस ज्योग्राफिकल स्पेस की वजह से। और इस इनिशियली इट इज़ ग्रांटेड फॉर 10 ईयर्स, उसके बाद यू कैन रिन्यू इट। और ये कुछ न्यूज़ हैं जो अभी प्रोडक्ट्स हैं जिनको अभी जी आई टैग मिला, तो कैपाडागंडा शॉल है उड़ीसा की, और लांजिया सोपुरा पेंटिंग है उड़ीसा की, कोरापुट कालाजीरा राइस है उड़ीसा का, इसको भी मिला है, उड़ीसा की खजूरी गुड़ है, ठीक है, इसको भी मिला है। और फिर हमने देखा कि इंडिया और मालदीव्स का जो इशू चल रहा है इस समय कंट्रोवर्सी, उसको देखा कि ये कहाँ से स्टार्ट हो रही है। तो आपको देखना होगा कि मालदीव की जो कैपिटल वगैरह क्या है, जैसे कि माले है, लक्षद्वीप वगैरह क्या है, कितने स्पेस में है, इसकी कैपिटल वगैरह क्या है, वो यूनियन टेरिटरी में आता है, उसका एडमिनिस्ट्रेटर कौन होता है ना, वो सारी चीज़ें आपको देखनी होगी। फिर है, हमने देखा कर्नाटक हाई कोर्ट ने बैन कर दिया KRS रिजर्वायर के आसपास 20 किलोमीटर की रेडियस में जितनी भी माइनिंग जो एक्टिविटीज़ हैं उन सबको बैन कर दिया। ठीक है, हमने देखा कि ये जो KRS जो डैम है, ठीक है, ये जो है रिवर कावेरी पर बना हुआ है, और कौन से उसके भी मांडा डिस्ट्रिक्ट में, जहाँ पर हेमवती और लक्ष्मण तीर्थ रिवर जो है इसके साथ में कॉन्फ्लुएंस करती है। वाटर की अगर हम बात करें तो मैसूर, मांड्या, बेंगलुरु बहुत दूर तक इसके वाटर की सप्लाई होती है। कावेरी रिवर की हमने देखा कि ये कहाँ से निकलती है, ये निकलती है जो है कर्नाटका में ही वेस्टर्न घाट से, उसमें भी ब्रह्मगिरी हिल्स से। कर्नाटका और तमिलनाडु दो स्टेट के थ्रू ये फ्लो करती है, और कई सारे स्टेट्स में इसका बेसिन है जिसमें तमिलनाडु, कर्नाटक, केरला और पुडुचेरी आते हैं। वेस्ट और बे ऑफ बंगाल में जाकर के अपने वाटर को ड्रेन करती है। वी ऑल्सो डिस्कस्ड अबाउट सम ऑफ इट्स इम्पॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज ऑफ द रिवर कावेरी, दैट वॉज हेमवती, अर्कावती, सुवर्णवती, लक्ष्मण तीर्थ, इन रिवर्स को भी हमने देखा जो इसकी बहुत ज़्यादा क्या है इम्पॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है। नेक्स्ट वी डिस्कस्ड अबाउट गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड। ये जो गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स हैं वो फिल्म इंडस्ट्री में इंटरनेशनल एंटरटेनमेंट और उसमें ये सब क्या किए जाते हैं, दिए जाते हैं। बाद में यहीं से फिर और आगे चल करके जो फाइनली क्या मिलते हैं, फिर ऐसे ही ऑस्कार के अवार्ड्स मिलते हैं, जिसके हम मोशन पिक्चर एकेडमी जो प्रोवाइड करती है उनको ऑस्कार अवार्ड भी कहते हैं, या एकेडमी अवार्ड भी उनको कहते हैं। ठीक है, तो इस बार किस किस को अवार्ड मिला, तो सबसे बेस्ट जो डायरेक्टर का अवार्ड मिला, बेस्ट एक्टर का मिला, बेस्ट फिल्म को मिला, तो बेस्ट फिल्म ओपनहाइमर रही, बेस्ट डायरेक्टर रहे क्रिस्टोफर नोलन ओपनहाइमर मूवी के लिए, बेस्ट एक्ट्रेस महिला ये रही लिली ग्लैंडस्टोन किलर्स ऑफ द फ्लोवर मून के लिए, और बेस्ट एक्टर जो रहे सिलियन मर्फी रहे जिन्होंने ओपन हीमर का रोल प्ले किया था। फिर रहे आपके फ्रेंच एंटन बैकनबर, इन्होंने क्या किया, जर्मनी के थे, फुटबॉलर थे और इनकी अभी रिसेंटली डेथ हुई है। फिर वुमेन इन ब्लू को हमने देखा कि इंडियन क्रिकेट टीम को इस नाम से जानते हैं, इसके कैप्टन वगैरह कौन है, हरमनप्रीत कौर। फिर हमने देखा कि रणजी ट्रॉफी ये किस क्रिकेट फील्ड से रिलेटेड है, क्रिकेट से रिलेटेड है, फर्स्ट टाइम 1935 के आसपास स्टार्ट हुई, किसके नाम पर ये है, और रिसेंटली इसमें ये 2022-23 में जो हुआ मैच उसमें सौराष्ट्र ने जो है वेस्ट बंगाल को हराया, वेस्ट बंगाल को, और इस ट्रॉफी को क्या किया, विन किया। डियर स्टूडेंट्स, वी हैव डिस्कस वेरियस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, यू कैन एक्सपेक्ट सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस फ्रॉम टुडेज सेशन।
So I suggest you that you should make some notes, which I always suggest you that make some notes which will help you to revise your all content when you would be approaching the examination, or when you would left only 10 or 15 days before the examination. So it will help you to revise your all current affair, all static GK. It will help you to find out your questions and eliminate the options when you would be appearing in the examination. So today we are going to today's session towards ending. Thank you very much for watching. Goodbye.